मित्रों, क्या आप भी मेरी तरह इस तरीके के साउंड इफेक्ट्स यूज करना चाहते हो अपनी वीडियो में ताकि आपकी वीडियो को और अट्रैक्टिव बनाया जाए? तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक सिंगल क्लिक से ना 100+ साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूं एंड वो भी बिल्कुल फ्री में। आप लोग को इसके लिए कुछ करना नहीं है, सिंपली गूगल ओपन कर लेना एंड गूगल पे जाके सर्च करना है dilwado.com। यहाँ पर आप लोग स्पेलिंग देख सकते हो, इस तरीके से dilwado.com लिख लेना, DILWADO, एंड यहाँ पर एंटर करते के साथ आप लोग पहुंच जाओगे उस वेबसाइट पे जहां पर आप लोग सिंगल क्लिक के साथ 100 से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट्स अपने वीडियो के लिए ले सकते हो। तो यहाँ पर आप लोग देख लो, ये वाला आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पर इस आर्टिकल पे क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद ना आप लोगों के सामने पूरा आर्टिकल ओपन होकर के आ जाएगा। तो वहां पर आपको ज्यादा कुछ करना नहीं है, सिंपली वहां पर जाना है एंड आप लोगों को अपने डाउनलोड का ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर धीरे धीरे नीचे जाओ एंड डाउनलोड नाउ का ऑप्शन जो यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है एंड आप लोगों को पूरा साउंड इफेक्ट्स का फोल्डर बन के आ जाएगा ड्राइव लिंक का। तो यहाँ से आप लोग सारे के सारे ड्राइव लिंक से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर देख लो, बहुत सारे आप लोगों को साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, अलग अलग कैटेगरी के 100 से भी ज्यादा साउंड इफेक्ट्स है। मैं कुछ आपको यहाँ पर सुना देता हूं। तो इस तरीके के आपको ढेर सारे साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे जो आपके वीडियो को और ढेर सारा अट्रैक्टिव बनाने का काम आएगा एंड बहुत मस्त मस्त साउंड इफेक्ट्स से पूरा भर दिया गया है यार, 100 से भी ज्यादा है। तो जाओ और क्लेम कर लो। इसके लिए कुछ नहीं करना है, सिंपली सर्च करना है dilwado.com एंड आपको इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है एंड यहाँ से आप लोगों को फ्री पॉकेट का सारा यूट्यूब के जितने भी चीजें हैं ना, सब फ्री में मिल जाएगी। तो अब भी जाओ क्लेम कर लो। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और लाइक सब्सक्राइब करके टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। तब तक के लिए बाय बाय।